हेलो दोस्तों, ये है HF डीलक्स बाइक। HF डीलक्स बाइक में आगे से हैंडल से आवाज़ आए, खट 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 की आवाज़ आए तो कई बार तो ये नट टाइट करने से आवाज़ बंद हो जाती है। फिर भी आवाज़ बंद ना हो तो फिर उसको पूरा टाइट करते हैं तो फिर भी ना आवाज़ बंद हो तो इसको आप कौन सेट इसका अंदर का चेंज करें। अभी मैं इसको आपको खोल कर दिखाता हूँ इसकी क्या हालत है। ये देखो, जंग लग गया है इसमें, ये गोलियां कट गई है और ये इसकी कौन कट गई है। इसका कौन सेट चेंज करेंगे। इसका कौन सेट आता है ओरिजिनल, ये है इसका कौन सेट ओरिजिनल। इसकी MRP रेट है 400 रुपये का है ये ओरिजिनल हीरो का। इसका कौन सेट लगाएंगे। ये देखो, ये पूरा अंदर से जंग खा गया, गोलियां कट गई, ये कौन अंदर से पूरी कट गई है, इसीलिए हैंडल में आवाज़ आती है, खट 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 की आवाज़ आती है। इसको नया लगाने से एकदम आवाज़ साइलेंट हो जाएगी। अभी मैं इसको निकालता हूँ। कौन लगाएंगे, ऊपर वाली कौन फिट हो गई है, अब नीचे वाली कौन लगाएंगे, फिर इसमें गोली सेट लगाएंगे, फिर ये इसकी कौन सेट फिटिंग हो जाएगी सारी, आपको दिखाता हूँ डिटेल में। ये फिट हो गई है। अब इसकी नीचे वाली कौन लगाएंगे, ये है नीचे वाली कौन, ये फिट हो रही है, ये कौन सेट। अब इसके टी में एक कौन आती है वो लगाएंगे। अब वो करीब एक ऊपर आएगी, एक टी में आएगी, कौन लगाएंगे। नीचे वाली कौन फिट हो गई है। अब इस हैंडल टी में एक कौन और लगेगी, अब इसमें एक कौन लगाएंगे। ये क्या है, जैसे गाड़ी वॉशिंग करते हैं ऐसे हैंडल में पानी चला जाता है तो ये इनकी कटोरियाँ जंग खा जाती है, इसके कारण ये कौन सेट कट जाता है। और कई बार अपने हैंडल टाइट नहीं कराते हैं, इस वजह से भी ये गोलियां कट जाती है। इसलिए अब ये हैंडल टी की कौन फिट हो चुकी है। ठीक है।